यूँ तो विश्व में पाए जाने वाले जानवरों की सभी प्रजातियों में कोई ना कोई खूबी छिपी होती है, लेकिन आज हम आपको इन सभी प्रजातियों में छिपे कुछ हैरान कर देने और फैक्ट बताने जा रहे हैं जो शायद आपने पहले के भी पढ़े होंगे। फैक्ट नंबर 1, एक हाथी 3 मील दूर से ही पानी की गंध सूंघ सकता है। फैक्ट नंबर 2, शुतुरमुर्ग के एक पैर में 2 पंजे होते हैं जो इसे अधिक गति प्रदान करते हैं। फैक्ट नंबर 3, हिरन की आंखें विश्व में पाए जाने वाले सभी जानवरों की आंखों से सबसे बड़ी होती है। फैक्ट नंबर 4, बकरी की आंखें 360 डिग्री तक देखने में सक्षम होती है। फैक्ट नंबर 5, गोरिल्ला एक दिन में ज़्यादा से ज़्यादा 14 घंटे सो सकते हैं। ऐसे ही मज़ेदार वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें।